हार्ड हिटिंग व्लॉग्स। हेलो व्यूअर्स, भी आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है लोकसभा इलेक्शंस 2024। दोस्तों, इस वीडियो में हम पड़ताल करेंगे कि अगर विपक्ष इसी तरह बिखरा रहा तो 2024 में एनडीए की बल्ले बल्ले हो सकती है। दोस्तों, राजनीतिक गतिरोध के बहाने कांग्रेस की सबसे बड़ी उपलब्धि ये है कि उसने अपने पक्ष में गैर भाजपा 16 दलों को साथ लिया है। आम आदमी पार्टी कांग्रेस के नाम पर बिदकती भड़कती रहती है। आम आदमी पार्टी के नेता और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को तो राहुल या उनकी पार्टी कांग्रेस तनिक भी नहीं सुहाते थे, लेकिन कांग्रेस के मुद्दों पर अब आम आदमी पार्टी भी साथ हो गई है। इसे विपक्षी दलों की एकता की दिशा में पहला कदम तो माना ही जा सकता है। पर सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि केंद्र की बीजेपी सरकार से खफा गैर भाजपा 13 दल अभी भी अलग राह चल रहे हैं। वे न खुलकर भाजपा के साथ खड़े दिखते हैं और न कांग्रेस की पहल पर विपक्षी एकता अभियान का समर्थन ही करते हैं। संसद में जब विपक्ष की मांगें भाजपा ने खारिज कर दी तो 16 दलों के सांसदों ने बुधवार को विरोध मार्च निकाला था। आश्चर्यजनक रूप से मार्च में आम आदमी पार्टी और समाजवादी पार्टी के सदस्य तो शामिल हुए, पर संसद के दोनों सदनों में 142 सदस्यों वाली 13 पार्टियों के सदस्यों ने खुद को इससे दूर रखा था। जिन दलों ने विरोध मार्च में कोई मतलब नहीं रखा उनमें 31 सदस्यों वाली वाईएसआर कांग्रेस के अलावा 36 सदस्यों वाली टीएमसी, 11 सदस्यों वाली बहुजन समाज पार्टी, नवीन पटनायक की पार्टी बीजेडी, अन्ना द्रमुक टीडीपी और केसी राव की पार्टी बीआरएस शामिल थे। दोस्तों, इनमें बीजेडी ऐसी पार्टी है जो विपक्ष में रहते हुए भी मुद्दों के आधार पर एनडीए सरकार का समर्थन करती रहती है। विपक्ष के बाकी दल तो कांग्रेस और अन्य विपक्षी पार्टियों की तरह ही नरेंद्र मोदी सरकार के खिलाफ ही चलने वाले हैं। इसके बावजूद सभी में एकता का भाव अलग अलग कारणों से दिखता है। ममता बनर्जी कांग्रेस से इसलिए खफा हैं कि पश्चिम बंगाल में उनके खिलाफ कम्युनिस्ट पार्टियों के साथ कांग्रेस से हाथ मिला लिया है। इसका ताज़ा दुष्परिणाम ये हुआ कि हाल ही में बंगाल की सागरदिघी असेंबली सीट पर हुए उपचुनाव में कांग्रेस लेफ्ट गठजोड़ के कारण टीएमसी को अपनी सीट गंवानी पड़ी। तेलंगाना के सीएम केसी राव भी पीएम मोदी से खफा हैं। दिल्ली की शराब नीति का शिकार उनकी बेटी हो रही है। चूंकि वे खुद को मोदी के खिलाफ पीएम फेस बनाने के प्रयास में लगे हैं, इसलिए कांग्रेस के साथ जाने का उल्टा असर हो सकता है। संभव है इसी वजह से उनकी पार्टी ने कांग्रेस के अभियान में साथ देने से परहेज किया है। 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले विपक्षी एकता की शुरुआत सबसे पहले पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने की थी। तीसरी बार सीएम बनने पर उनका उत्साह इसीलिए परवान चढ़ा कि भाजपा की लाख कोशिशों के बावजूद बंगाल विधानसभा के चुनाव में उन्हें जीत हासिल हो गई थी। अपने प्रयास के क्रम में वह दिल्ली मुंबई के दौरे पर घूमती रहीं। कभी शरद पवार तो कभी उद्धव ठाकरे से उनकी मुलाकातें बातें होती रहीं। उन्हें हकीकत का एहसास शरद पवार और उद्धव ठाकरे ने ये कहकर करा दिया था कि कांग्रेस के बिना विपक्षी एकता की कल्पना बेमानी है। तब से ममता बनर्जी शांत हो गई हैं। कांग्रेस से नाराज होकर अपनी अलग पार्टी तृणमूल कांग्रेस बनाने वाली ममता बनर्जी ने लंबे समय तक बंगाल में चले लेफ्ट शासन का अंत किया था। माना जा रहा था कि इन दोनों पार्टियों का बंगाल में अभ्युदय अब असंभव है। महज बीजेपी से ही ममता का मुकाबला है, जिसने 2 से बढ़ाकर विधानसभा में अपनी 77 सीटें कर ली हैं। इसी बीच कांग्रेस लेफ्ट साथ आ गए हैं, यानी ममता के सामने अब 2 दुश्मन होंगे। दोस्तों, ममता बनर्जी के बाद मुखर रूप से तेलंगाना के सीएम केसी राव ने पीएम मोदी के विरोध के लिए मोर्चा बनाने की कोशिश की थी, जो अब भी जारी है। इसके लिए सबसे पहले उन्होंने बिहार का दौरा किया था। गठबंधन की सरकार बनते ही सीएम नीतीश कुमार और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव से मिलने वे पटना पहुंचे थे। उन्हें जब इस बात का आभास हुआ कि नीतीश कुमार को ही महागठबंधन पीएम फेस बनाना चाहता है, तो उन्होंने दूसरी कोशिश शुरू की। अपनी पार्टी को राष्ट्रीय फलक पर लाने के लिए उन्होंने टीआरएस को बीआरएस में बदल दिया। बीआरएस के लॉन्चिंग समारोह में गैर भाजपा विपक्षी दलों के 3 सीएम और एक पूर्व सीएम को आमंत्रित किया गया था। आम आदमी पार्टी के नेता और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल, आम आदमी पार्टी के नेता और पंजाब के सीएम भगवंत मान, केरल के सीएम पिनाराई विजयन और समाजवादी पार्टी के नेता और यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने केसी राव के मंच की शोभा बढ़ाई थी। बिहार में महागठबंधन की सरकार बनते ही सबसे बड़े सहयोगी आरजेडी ने कहना शुरू किया कि नीतीश कुमार विपक्षी एकता के लिए देश का दौरा करेंगे। वे विपक्ष की ओर से पीएम का फेस होंगे। आरजेडी के सुर में नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू ने भी सुर मिलाना शुरू किया।
जेडीयू के नेता ये कहते नहीं थकते कि नीतीश कुमार पीएम मटीरियल हैं। हालांकि नीतीश अपनी ओर से हमेशा इस बात से इनकार करते रहे हैं। अलबत्ता उन्होंने निसक्कों से स्वीकार किया कि विपक्षी एकता की मुहिम में जुटेंगे। हालांकि बाकी विपक्षी दलों के लोगों से नीतीश इस मामले में अलग सोच रखते हैं। उनका मानना है कि कांग्रेस के बिना विपक्ष बन ही नहीं सकता। यही वजह है कि एक बार लालू यादव की बदौलत सोनिया गांधी से उन्होंने मुलाकात की। हालांकि उसके बाद अभी तक कांग्रेस के केंद्रीय नेतृत्व से उनका सीधा संवाद नहीं हो पाया है। अभी तो वे सार्वजनिक मंचों से एकता की पहल की कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व से अपील ही कर रहे हैं। जाहिर है कि एकता के प्रयास में जुटे विपक्ष में दिख रहे मतभेद से एनडीए गदगद होगा। 2019 से नरेंद्र मोदी के खिलाफ लगातार विपक्षी एकता की कोशिश हो रही है। हर बार यह प्रयोग नाकाम साबित हुआ है। विपक्ष में बिखरा बीजेपी की राह आसान ही करेगा। दूसरी ओर कांग्रेस या राहुल को आगे रखने से पीएम की उम्मीद पाले दूसरे विपक्षी नेताओं को अपना नुकसान नजर आ रहा है। ममता बनर्जी फिर दिल्ली दौरे पर जाने वाली हैं, लेकिन उनकी यात्रा का उद्देश्य अभी तक किसी को समझ में नहीं आ रहा है। पर इतना तो तय है कि वे कांग्रेस को किसी भी मुहिम का समर्थन तो नहीं ही करेंगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच।